राजस्थान और मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत से जुड़े कफ सिरप के सैंपल में किडनी को नुकसान पहुंचाने वाले कोई टॉक्सिन्स नहीं मिला है। और यह जानकारी आपको बता दें कि केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से दी गई है। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि कफ सिरप को लेकर हड़कंप मच गया है। मध्य प्रदेश में 9 बच्चों की जान चली गई कफ सिरप पीने से, और इसके अलावा खांसी की दवा पीने से राजस्थान में 3 बच्चों की जान चली गई। यानी कफ सिरप से 12 बच्चों की जान चली गई है, 12 बच्चों की जान गई है। और आपको बताते चलें, दरअसल आमतौर से यह होता है गांव देहात में या शहरी इलाकों में भी कि लोग डॉक्टर के बगैर मशवरे की इस तरह की दवा बच्चों को दे देते हैं। अब इस पर आनन फानन में केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय को एक एडवाइजरी जारी करनी पड़ी है, और इस एडवाइजरी में बाकायदा ये कहा गया है, ये वार्निंग दी गई है कि छोटे बच्चों को कफ या खांसी की दवा न दी जाए। और इसके अलावा अगर बच्चा 5 साल का हो या उससे बड़ा हो तो जो दवा देनी भी है डॉक्टर से मशवरा करने के बाद ही दवा दी जाए, और इस तरह से कफ की जो सिरप है उसका इस्तेमाल न किया जाए। और आप देखिए कि अनजाने में कहीं ना कहीं 12 जो मासूम मौतें हैं, 12 जो मासूम बच्चे हैं, उनकी मौत हो गई है। दरअसल नेशनल सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी, द सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन सहित अन्य एजेंसियों ने बच्चों की मौत की खबर के बाद मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से कफ सिरप के सैंपल इकट्ठा किए हैं, जमा किए हैं। हालांकि जांच में पता चला है कि किसी भी सैंपल में जो ग्लाइकोकॉल नहीं था। राज्य के अधिकारियों ने भी इन तीनों दूषित पदार्थों की अनुपस्थिति की पुष्टि के लिए नमूनों का एक तरह से जायजा लिया है। आपको बता दें कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को सर्दी खांसी की दवा न देने को लेकर बाकायदा एडवाइजरी जारी की गई है। केंद्र ने बच्चों के लिए एक कफ सिरप के उपयोग को सीमित करने के लिए एक सलाह दी है। विशेष रूप से डायरेक्टर जनरल ऑफ हेल्थ सर्विसेज ने कहा है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी और सर्दी की दवाएं नहीं दी जानी चाहिए, और आमतौर पर 5 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए भी ये दवाएं सही नहीं है। तो इस तरह की जो सलाह दी जा रही है, जो एडवाइजरी जारी की गई है, दरअसल इस पर ध्यान देने की जरूरत है। और इस एडवाइजरी में जोर देकर कहा गया है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी और सर्दी की दवाएं नहीं दी जानी चाहिए, और आमतौर पर 5 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए भी ये दवाएं देना सही नहीं है। आमतौर से जिस तरह से हमने पहले बताया कि लोग घरों पर रखी हुई जो खांसी और कफ की सिरप होती है वो छोटे बच्चों को उठाकर सर्दी लगने पर उन्हें दे देते हैं, और ये कहीं ना कहीं एक तरह से उनकी जान के साथ खिलवाड़ होता है, और ये उनके लिए एक तरह से बहुत नुकसानदेह साबित होता है। सलाह दी गई है कि बच्चों में खांसी के ज्यादातर मामले अपने आप ही ठीक होने वाली बीमारियां हैं जो बिना दवा के ही ठीक हो जाते हैं। इसके लिए हाइड्रेशन, आराम और अच्छी देखभाल ही उपचार का पहला कदम होना चाहिए। इसके अलावा दवा निर्माताओं को गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स का पालन करने और कई दवाओं के कॉम्बिनेशन से बचने और माता पिताओं को दवाओं के सुरक्षित उपयोग के बारे में जागरूक करने को भी एक तरह से कहा गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने जारी की एडवाइजरी कि बच्चों के लिए कफ सिरप के उपयोग को सीमित करें। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को सर्दी और खांसी से मुताल्लिक कोई दवा न दी जाए। 5 साल से कम उम्र के बच्चों में भी दवा आमतौर पर न दें। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को दवा देने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। और अगर आपको लगता है कि बच्चे को सर्दी काफी ज्यादा बढ़ गई है, तबीयत बच्चे की ज्यादा खराब है, तो घर पर उसे कोई दवा मत दीजिए, बल्कि डॉक्टर के पास जाइए, डॉक्टर से सलाह मशवरा कीजिए, डॉक्टर को दिखाइए, और उसके बाद जो डॉक्टर आपको दवा तजवीज़ करें वही दवा बच्चों को दी जाए। डॉक्टर सिरप देने के बजाय पहले बिना दवा के राहत के उपायों को एक तरह से बताते हैं। बच्चों को पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ, सही देखभाल और भाप लगाएं और गर्म पानी पिलाएं। बच्चों में खांसी के ज्यादातर मामले अपने आप ही ठीक होने वाली बीमारियां हैं जो बिना दवा के ही एक तरह से
ठीक हो जाती हैं। तो डॉक्टर्स और एक्सपर्ट्स का भी यह मानना है कि सर्दी और खांसी जो शुरुआती तौर पर छोटे बच्चों में होती हैं, इनमें दवाओं की जरूरत नहीं होती है, बल्कि ये बीमारियां आमतौर से अपने आप ही ठीक हो जाती हैं। और यहां पर डॉक्टरों ने एक बड़ी वार्निंग दी है। डॉक्टरों ने एक चीज, जो एक्सपर्ट्स हैं, जो माहिरीन हैं, उन्होंने बताया है कि किडनी फेल होने से दरअसल 9 बच्चों की मौत हुई है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 15 दिनों के अंदर किडनी फेल होने से 9 मासूम बच्चों की मौत के बाद बड़ा खतरा उभर कर सामने आया है। शुरुआती जांच से पता चला है कि कफ सिरप में डाइथिलीन एक जहरीला जो पदार्थ है वो मिला हुआ था और किडनी बायोप्सिस से बच्चों के शरीर में ये डाइथिलीन की पुष्टि हुई और ज्यादातर पीड़ितों को कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रोडीएस सिरप दिए गए थे, जिसकी वजह से ये बच्चों को नुकसान कर गए और आनन फानन में 15 दिनों के अंदर 9 बच्चों की इससे जान चली गई। ऐसे में अब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बाकायदा एडवाइजरी जारी की है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बाकायदा मशवरा दिया है कि छोटे बच्चों को, एक तो अगर सर्दी और खांसी जुकाम होता है तो उन्हें 2 साल से कम उम्र के बच्चों को दवा देने की जरूरत नहीं है। 5 साल के अगर बच्चे हैं तो उन्हें डॉक्टर के मशवरे के बगैर इस तरह की कोई दवा न दी जाए, क्योंकि इससे पहले भी, हालांकि छोटी छोटी वारदातें इससे पहले भी इस तरह की आती रही, इस तरह की घटनाएं होती रही हैं, लेकिन एक साथ कई बच्चों का कफ सिरप पीने के बाद इस तरह से मौत हो जाना, ये कहीं ना कहीं एक परेशानी का सबब बन गया है और इसके चलते एक तरह से हलचल पैदा हो गई, हड़कंप मच गया है। आप देखिए कि मध्य प्रदेश, राजस्थान और इसी तरह से कई और सूबे हैं जहां पर इस तरह की खबरें आई हैं, लेकिन क्योंकि मध्य प्रदेश में एक साथ 9 बच्चों की मौत हुई है और राजस्थान में भी 3 बच्चों की मौत हुई है, जिसके बाद सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। इस पर अब पूरी जांच पड़ताल की जा रही है और बाकायदा केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसको लेकर, यानी कफ सिरप और खांसी और जुकाम से जुड़ी हुई जो छोटे बच्चों को दवाएं दी जाती हैं, इस पर एडवाइजरी जारी की है। बाकायदा डॉक्टर और जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने मशवरा दिया है कि बगैर डॉक्टर के मशवरे के, डॉक्टर को दिखाए कोई दवा नहीं दी जानी चाहिए और बल्कि छोटे बच्चों को सर्दी, कफ और जुकाम को लेकर दवा देने में बहुत ज्यादा एहतियात बरती जानी चाहिए। जो दवाइयाँ जो जिन माताओं ने अपने बच्चों को दी है वो हमारे सरकारी अस्पताल के ना तो प्रिस्क्रिप्शन से थी ना उनके रिकमेंडेशन थी। अब कोई भी माँ या कोई भी माँ बाप या कोई भी पेरेंट्स कहीं से दवाई लेके कोई अनप्रिस्क्राइब जाके दे दे और उससे ऐसा हादसा हो जाए तो इसमें डिपार्टमेंट का कोई रोल नहीं है इसके अंदर। ये हमारे डिपार्टमेंट के दायरे से बाहर है। जो दवाइयाँ जो जिन माताओं ने अपने बच्चों को दी है वो हमारे सरकारी अस्पताल के ना तो प्रिस्क्रिप्शन से थी ना उनके रिकमेंडेशन थी। अब कोई भी माँ या कोई भी माँ बाप या कोई भी पेरेंट्स कहीं से दवाई लेके कोई अनप्रिस्क्राइब जाके दे दे और उससे ऐसा हादसा हो जाए तो इसमें डिपार्टमेंट का कोई रोल नहीं है इसके अंदर। ये हमारे डिपार्टमेंट के दायरे से बाहर है।